अस्सलाम वालेकुम। हेलो गाइस, वेलकम टू रानीज़ गार्डन। देखिए, आज बात करते हैं अपने बहुत ही खूबसूरत स्पाइडर प्लांट के बारे में। ये बहुत अच्छा प्लांट है और इसको कहते हैं कि एयर प्यूरिफाइंग भी प्लांट है, पता नहीं गॉड नोज़, लेकिन बहरहाल जो भी है ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत ही आइडियल प्लांट है। इसको आप कहीं और भी लगाएं, रख दें ऐसे पॉट तो भी अच्छा लगता है, और बहरहाल हैंगिंग में तो बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए, एक टाइम के बाद जब थोड़ा सा प्लांट हमारा पुराना हो जाता है तो इसमें इस तरह से रनर निकलते हैं। और आप यकीन जाने, ये हमारा जो पॉट आप देख रहे हैं, हमारे पास एक टाइम था कि बहुत सारा स्पाइडर प्लांट था। फिर वो धीरे, देखिए इसीलिए मैं कहती हूँ कि कटिंग ज़रूर लगाते रहिए, प्लांट को मल्टीप्लाई ज़रूर करते रहिए। होता क्या है, एक वक्त के बाद आपके गार्डन से किसी ना किसी तरह से प्लांट गायब हो जाते हैं, पता भी नहीं चलता। फिर हम उसको ख़रीद के जब लाते हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता, पैसा लगाना पड़ता है। तो हमारे पास हैं तो इनको हम बहुत सारा मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये होगा ये कि एक ख़त्म हो गया, दो ख़त्म हो गया तो कोई ना कोई बच जाएगा, तो फिर मैं आगे हम लोग आगे उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखिए, मैं आपको एक इस बात का नमूना दिखाती हूँ, उदाहरण दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा स्वीट पोटैटो वाइन, हमारे पास बहुत जंगल था स्वीट पोटैटो का, बहुत सारे पॉट थे और पता नहीं कैसे बहरहाल वो धीरे धीरे सब ख़त्म हो गए और बचा कौन सा, एक ये प्लांट। और प्लांट भी बिल्कुल इतना सा और बिल्कुल मरियल सा। मेरे समझ में नहीं आया कि फिर मैं क्या करूं। इसको मैं लखनऊ की नर्सरी से लेके आई थी, हमारे यहाँ नर्सरीज में मिलता भी नहीं प्लांट। और ये पर्पल वाला, ये तो खैर बहरहाल हमारे पास है अभी भी बचा हुआ, लेकिन मेरा पर्सनल फेवरेट यही है। इसका कलर बहुत अच्छा नियॉन कलर इसमें होता है। तो बहरहाल इसको बिल्कुल ज़रा सा था, मुझे लग रहा था ये मर जाएगा, नहीं बचेगा, लेकिन बहरहाल इसकी जगह मैंने बदली और ज़रा सी धूप भी दी इसको। और फिर देखिए, जगह बदलने के बाद भी प्लांट कभी कभी अच्छे हो जाते हैं, चल जाते हैं। और देखिए ये चल पड़ा है। बस इस थोड़ा सा मैं वेट इसको और कर रही हूँ, थोड़ा सा और ये बढ़ जाए, फिर मैं इसकी इतनी इतनी सी कटिंग 2-3 और लगा दूँगी तो ये प्लांट हमारा मल्टीप्लाई होकर कई जगह हो जाएगा। चलिए, ये बात तो हो गई एक एग्ज़ाम्पल की। तो देखिए, फिर अब मैं करने क्या लगी हूँ जी, तो मैं ठीक है ट्रैक से हट जाती हूँ। हुआ ये कि फिर मेरे पास जब सारा प्लांट ख़त्म हो गया स्पाइडर प्लांट, तो फिर मैं नर्सरी गई लखनऊ की। तो वहाँ मैं पैसा नहीं लगाना चाह रही थी, हालांकि 10-20 रुपए का मिलेगा, लेकिन ये चीज़ जिसको हम लोगों को पता है कि ये इजीली कटिंग से और रनर्स के थ्रू लग जाता है, तो फिर क्यों हमको पैसा वेस्ट करना। तो देखिए, इस तरह से मैंने वहाँ नर्सरी वाली से, वो दे नहीं रही थी, आनाकानी कर रही थी, नहीं लगता है और ये वो, मैंने कहा दे दो, हमको सब पता है लगता है कि नहीं लगता है। तो 2-3 रनर मैं उससे ले आई थी और उससे देखिए ये पॉट पूरा भर गया है। और इसी रनर से फिर मैंने एक पॉट और तैयार किया, वो पानी की बोतल थी छोटी, उसमें मैंने लगाया। तो इसको प्रोपेगेट करना बहुत ही आसान है और मैं दिखाती हूँ कैसे इसको प्रोपेगेट करना है। चलिए, कुछ नहीं करना है, ये देखिए सिंपली कट लगाया, नीचे गिरा, और देखिए इस कुछ स्क्रीन ब्लर हो रही, मैं क्लियर कर लेती हूँ, जल्दी तो अभी देख लेती हूँ। ये देखो, पकड़ो एबान, इसको पकड़ो। ये देखिए, बस इन दो को मैंने, ये थोड़ा मैच्योर है, ये छोटे छोटे वाले भी सब ग्रो हो जाएंगे, ठीक है। और मैं डंडी अच्छी नहीं लग रही, इसको यहाँ से कट कर दिया, इसको यहाँ से कट कर दिया। अब ये 2 रनर मैंने लिए और मैं आपको अभी लगा के बताती हूँ। तो देखिए, इसको आप कहाँ ग्रो करते हैं, कैसे ग्रो करते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। पॉली बैग में जो नर्सरी से आते हैं उसमें ग्रो कर लीजिए, डायरेक्ट किसी पॉट में ग्रो कर लीजिए, पानी की बोतल में ग्रो कर लीजिए। और मैंने जो चूज़ किया है वो है ये हमारा डिस्पोजेबल गिलास। तो ये अभी ईद होके गुजरी है, तो ये बहुत सारे गिलासेस हमारे निकले, तो हमने इसको सेव कर लिया था और सब ऐसे खंगाल खंगाल के रख लिए थे। और कि करना क्या है, इसमें खाली प्लांट ही लगाने, में कटिंग इसी में लगाना प्रेफर करती हूँ। तो बहुत सारे ग्लासेस थे, मैंने सारे ग्लासेस में मैंने इस तरह से देखिए होल किया है। और होल करने के बाद देखिए किया क्या है, इस तरह से इसमें मिट्टी को फिल कर लिया है। ये देखिए, ये हमारी गार्डन सॉइल बनी हुई है, इसमें खाद भी है, बालू भी है और मिट्टी तो खैर ऑब्वियस सी बात है कि मिट्टी तो है ही। ये हटाओ, ये ऐबान साहब हैं, हमारे साथ साथ लगे रहते हैं, हमारी बड़ी हेल्प कर देते हैं। ये देखिए,
तो देखिए बस कुछ नहीं, 2 ग्लासेस मैंने पहले से रेडी कर लिए थे और पानी डाल के रखा हुआ है इसमें। ये देखिए इस तरह से पानी डाला और कुछ नहीं करना है। वो प्लांट उठाया तो देखिए इस तरह से मैंने कर लिया है और इसको मुझे शेडी प्लेस में रखना है। शेडी प्लेस में इस वजह से रखना है, धूप बहुत तेज़ हो रही है और अगर इसको मैंने सन में रख दिया तो फिर ये मुरझा जाएगा, इसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी। इसको शेडी प्लेस प्रोवाइड कराना है एक 4 से 6 दिन। कहीं ऐसी मतलब ऐसा भी कोई शेडी प्लेस ना हो जहाँ बिल्कुल रोशनी भी ना जाए, हल्की फुल्की, तो जहाँ रोशनी मिलती रहे तो ऐसी जगह पे रखें। और ये देखिए ये हमने इस बोतल में एक रनर लगाया था, देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ इसकी हो रही, चौड़ी चौड़ी, देखिए कितनी चौड़ी चौड़ी सी पत्तियाँ हो रही और बहुत मुझे प्लांट पसंद है। इसमें देखिए 2 रनर निकल रहे हैं, ये तो अभी बिल्कुल ही बेबी है। और ये देखिए एक हेल्दी रनर निकल के आया है। तो बस इसमें जो निकला हुआ है इसको भी मैं कट कर लूँगी। स्क्रीन ब्लर होने लग जाती है, पता नहीं क्यों, उसको मैं सेट करती हूँ थोड़ा सा। चलिए पकड़ो, बस कुछ नहीं करना है, जैसे अभी कट करके दिखाया वैसे ही बस सिंपली कट कर देना है। बस ये देखिए इसको किया, यूँ कट कर दिया, बस उठा के रख दिया। थोड़ा थोड़ा पानी में और दे देती हूँ, हालांकि अच्छा पानी इसमें है। और कभी मैं इसका रिज़ल्ट भी दिखा दूँगी, जब वीडियो बनाती ही रहती हूँ तो कभी मैं रिज़ल्ट इंशाल्लाह ज़रूर दिखाऊँगी। अच्छा हाँ, होल ज़रूर किया कीजिए आप लोग, और अच्छे होल कर लिया कीजिए। किसी भी चीज़ में होल, मतलब कोई भी बर्तन आप लेते हैं, कोई भी पॉट लेते हैं तो होल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। होल नहीं होगा तो फिर क्या होगा कि हमारा जो है प्लांट गल जाएगा, क्योंकि जो एक्सेस वाटर है, देखिए जो एक्सेस वाटर है तो ड्रेनेज होल से बाहर आ जाता है। जो जितना पानी चाहिए हमारे प्लांट को वो तो पानी ले लेता है हमारा प्लांट, और एक्सेस वाटर निकाल देता है और नमी हमारे जो है पॉट में बनी रहती है। और अगर ये हम नहीं करेंगे इसमें होल तो फिर होगा क्या, रिज़ल्ट हमारा ये होगा, इसमें पानी हमारा भरा रहेगा और प्लांट हमारा सड़ जाएगा। बहुत सारे प्लांट ऐसे भी हैं जो वाटर लविंग होते हैं, जैसे हमारा डॉलर प्लांट, तो उसको आप जब भी कभी ग्रो करें तो उसमें आप कभी भी ड्रेनेज होल ना बनाएं। ड्रेनेज होल बनाएंगे उसमें पानी की कमी हमेशा बनी रहेगी। तो चलिए गाइस, अगर वीडियो अच्छी लग गई हो, ज़रा भी कुछ अच्छा लग गया हो, समझ में आया हो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को यहाँ तक पहुँचाने के लिए और इतना सपोर्ट करने के लिए, इसके लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया। और जो हमें सपोर्ट करते हैं उन सभी का शुक्रिया। तो चलिए गाइस, कटिंग लगाते रहिए, प्लांट्स लगाते रहिए और गार्डनिंग करते रहिए। हैप्पी गार्डनिंग। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।